प्राचीन बरगद का पेड़, जिसकी जड़ें पकड़ने वाली उंगलियों की तरह हैं, परिदृश्य में फैला हुआ है। घने चंदवा से धूप छनकर नीचे जमीन पर प्रकाश और छाया के बदलते पैटर्न में आ जाती है। ऊंची शाखाओं के बीच एक कौआ अपने घोंसले में बस जाता है, जो टहनियों और पत्तियों से बुना हुआ एक आश्रय है। उसका साथी आता है। उनके बीच एक मौन आदान प्रदान होता है, क्योंकि वे अपने घर की देखभाल करते हैं। एक हल्की हवा पत्तों को सरसराहट देती है, जो हवा के माध्यम से पृथ्वी और जीवन की गंध को ले जाती है। बरगद के विशाल छत्र के नीचे एक अदृश्य खतरा मंडराता है, जिसकी उपस्थिति धूप से सराबोर पत्तियों पर एक छाया डालती है। एक गहरा साया जड़ों से रेंगता है, उन अनजान जीवों के लिए दुख का अग्रदूत जो इस जगह को अपना घर कहते हैं। ऊंची शाखाओं में एक कौवे का जोड़ा अनजाने में बैठा है। उनकी खुशी जल्द ही सर्प की दुष्ट नजर से खतरे में पड़ जाएगी। हवा अनकही आशंका से भरी हुई है। प्राचीन बरगद के पेड़ के नीचे होने वाली त्रासदी का एक मौन वादा। प्रकृति के जीवंत हृदय में एक सूक्ष्म बदलाव होता है, जो एक दुखद कहानी की शुरुआत का संकेत देता है। धूप कौवे के घोंसले में प्रवेश करती है, खुरदरे टहनियों और बुने हुए शाखाओं को रोशन करती है। कौवी थोड़ा कांपती है, फिर शांत हो जाती है। उसकी काली आंखें प्रयास से चमक रही हैं। एक चित्तीदार अंडा, हल्का नीला, घोंसले में नाजुक ढंग से टिका हुआ है। कौवी और उसके साथी उत्साहित चहचहाते हैं। उनके पंख खुशी से फड़फड़ाते हैं। वे एक दूसरे के बगल में बैठे हैं, अपने कीमती नए अंडे की रखवाली कर रहे हैं, जो विशाल आकाश के खिलाफ आशा का प्रतीक है। बरगद के विशाल छत्र के नीचे कौवा और कौवी अपने दैनिक भोजन की तलाश में निकल पड़ते हैं। उन्हें पता नहीं था, एक भयावह उपस्थिति छिपी हुई है। एक सर्प चुपचाप प्राचीन पेड़ के तने पर चढ़ रहा है। सांप घातक इरादे से घोंसले के पास चुपके से पहुंचता है, जिसकी तराजू धब्बेदार धूप में चमकती है। एक तेज निर्दयी प्रहार जैसे ही सांप घोंसले में घुसता है, उसके जबड़े कीमती अंडों को निगलने के लिए चौड़े हो जाते हैं। नाजुक अंडे, आशा और भविष्य के प्रतीक, सांप के गले के अंधेरे में गायब हो जाते हैं। बरगद का पेड़, कभी एक आश्रय, अब एक मूक त्रासदी का गवाह है। कौवे के परिवार के सपने निगल गए। कौवा और मुर्गी अपने विनम्र घोंसले में लौटते हैं, थके हुए पंख उतरने से पहले आखिरी बार फड़फड़ाते हैं। एक शांत आतंक उन्हें अभिवादन करता है, क्योंकि वे घोंसले को देखते हैं जो कभी आशा का पालना था, अब दुखद रूप से खाली है। वह स्थान जहां उनके कीमती अंडे कभी पड़े थे, अब एक खालीपन है, उनके सपनों का क्रूर उपहास। एक तीखी चीख हवा में गूंजती है, क्योंकि हैन गिर जाती है। उसका दिल विनाशकारी खोज से टूट जाता है। कौवा दुख में उसके साथ शामिल हो जाता है। उनका संयुक्त दुहक शाखाओं के माध्यम से गूंजता है। जो खो गया है उसके लिए निराशा की एक सिम्फनी। घने जंगल के आवरण से सूर्य की किरणें छनकर नीचे पन्ना पत्तों पर धब्बेदार छाया डालती हैं। एक अकेला कौवा उलझी हुई बेलों से उड़ता है, उसके काले पंख बिखरी हुई रोशनी में चमक रहे हैं। यह ऊंचे पेड़ों की भूल भुलैया में नेविगेट करता है। उसकी पैनी पक्षी जैसी आंखों में एक दृढ़ चमक। हवा नमी से भरी हुई है, जो झाड़ियों में सरसराहट करने वाले अदृश्य जीवों की आवाजों से जीवंत है। उद्देश्य से प्रेरित कौवा अपने दोस्त चालाक लोमड़ी से सलाह लेता है। हर फड़फड़ाहट इसे हरे भरे जंगल के दिल में एक अनिश्चित भाग्य की ओर ले जाती है। धूप लोमड़ी के घर के चारों ओर जमीन को रंग देती है, जहां छायाएं हवा के साथ नृत्य करती हैं। लोमड़ी ध्यान से सुनती है। उसकी तेज आंखें कौवे की दुख भरी कहानी को दर्शाती हैं। लोमड़ी की नजर में बुद्धिमत्ता झलकती है, क्योंकि वह कौवे के बोझ को कम करने की योजना बनाती है। एक सूक्ष्म संकेत, चालाकी और दृढ़ संकल्प का एक मौन वादा लोमड़ी के इरादे को सील कर देता है। हवा शांत हो जाती है। लोमड़ी अपनी योजना को क्रियान्वित करने की तैयारी करते ही प्रत्याशा भारी हो जाती है। उज्जवल दिन के तहत राजकुमारी शांत सरोवर झील पर आती है। उसकी उपस्थिति खुशी और रोमांच का वादा करती है। उसके साथी उसके चारों ओर घूमते हैं, दिन के जल क्रीड़ा में भाग लेने के लिए उत्सुक। चमकदार पानी उनकी आंखों में प्रत्याशा को दर्शाता है, जो घटित होने वाले उत्साह का दर्पण है। हल्की हवा में रंगीन वस्त्र फड़फड़ाते हैं, जो झील के शांत नीले रंग के विपरीत हैं। तैयारियां शुरू होते ही पानी में हंसी गूंजती है। हर छींटा बेफिक्र खुशी का एक नोट है। दृश्य एक अवकाश के दिन के लिए निर्धारित है।
जहां राजकुमारी और उनके दल धूप, पानी और सौहार्द के साधारण सुखों का आनंद लेंगे। सूर्य की रोशनी तालाब की शांत सतह पर चमकती है, शांति का वादा करती है। अचानक एक काली छाया शांति को भंग करती है, क्योंकि एक कौआ आसपास के पेड़ों से फूट पड़ता है। इसके काले पंखों ने साफ नीले आकाश के खिलाफ जल्दबाजी में वापसी की। अपनी चोंच में कसकर पकड़े हुए एक राजकुमारी का हार चमकता है, एक चुराया हुआ खजाना। कौवा दूर तक गायब हो जाता है, सिर्फ एक गहने से ज्यादा ले जाता है। एक बार फिर से तालाब पर सन्नाटा छा जाता है। अब जो खो गया है उसकी यादों से ग्रस्त। प्राचीन बरगद के पेड़ के विशाल छत्र के नीचे एक जोरदार पीछा चल रहा है। सैनिक अथक और दृढ़ घने पत्तों के माध्यम से एक अकेले कौवे का पीछा करते हैं। कौवा पकड़े जाने से बचने के लिए बेताब अपनी चोंच में एक चुराई हुई वस्तु को कसकर पकड़े हुए है। एक तेज गणनात्मक चाल के साथ कौवा अपने पुरस्कार को छोड़ देता है, जिससे वह पृथ्वी की ओर गिरता है। चोरी किया गया सामान पेड़ के आधार पर एक सांप के छेद के अंधेरे छिपे हुए प्रवेश द्वार में गायब हो जाता है। सैनिक रुक जाते हैं, उनके चेहरे निराशा और गंभीर संकल्प का मिश्रण होते हैं, क्योंकि उनका शिकार एक बार फिर उन्हें चकमा दे जाता है। कठोर दिन की रोशनी में सशस्त्र सैनिक सांप के शेड की ओर बढ़ते हैं। उनके चेहरे गंभीर हैं, हथियार उठाए जाते हैं, जो प्रहार करने की तैयारी में सूरज को दर्शाते हैं। पहली गोलियां चली, सुबह की शांति भंग हो गई। धूल और मलबा उड़ता है, क्योंकि सैनिक लगातार सांप के शेड पर हमला करते हैं। युद्ध की आवाजें गूंजती हैं। एक शांत क्षेत्र में विनाश का एक संगीत। सैनिकों के बाद शांति छा जाती है। सांप के छिलके अब विनाश का दृश्य है। धूप कौवे के घोंसले में भर जाती है, जो शुद्ध आनंद के दृश्य को उजागर करती है। कौवे की आंखें असीम खुशी से चमकती हैं। उनके पंख उत्साह से फड़फड़ाते हैं। हवा में खुशी का नृत्य। चुपचाप हंसी में खुले हुए चोंच, आनंद का एक साझा क्षण। पंख फड़फड़ाते हैं क्योंकि वे गले लगते हैं, उनके बंधन का प्रतीक। कौवे का घोंसला गर्मी विकीर्ण करता है, जो शुद्ध निर्विवाद खुशी का आश्रय है। बरगद के विशाल छत्र के नीचे आकाश आनंद से भरा है। कौवा आकाश में उड़ता है, उसके पंख धूप को पकड़ते हैं क्योंकि वह सहजता से उड़ता है। उसके बगल में क्रोइस हवा में नृत्य करती है। उसकी हरकतें उसकी दर्पण हैं, जो साझा आनंद से भरी हैं। साथ मिलकर वे हरी भरी पत्तियों की पृष्ठभूमि के खिलाफ लापरवाह खुशी की तस्वीर बनाते हैं। कौवे के घोंसले में ऊंचाई पर धूप नीचे आती है, जो पंखों और टहनियों की हलचल को रोशन करती है। कौवी धीरे से घोंसले पर बैठती है, सावधानी से एक और कीमती अंडा देती है। हवा कौओं की धीमी गूंजन से गूंजती है, जो शुद्ध आनंद की एक धुन है। उनकी आंखें माता पिता के गर्व और स्नेह से चमकती हैं, जो सुरक्षा का एक मौन वादा है। साथ मिलकर वे अपने बढ़ते परिवार की रक्षा करते हैं। उनका प्यार आकाश में एक प्रकाश स्तंभ है। एक विशाल बरगद के पेड़ के ऊपर धूप पत्तियों से होकर गुजरती है, जो एक छिपी हुई दुनिया पर पन्ना छाया डालती है। एक कौआ और उसकी साथी अपने पेड़ के शिखर के क्षेत्र के रक्षक अपने बच्चों को तीव्र भक्ति के साथ देखते हैं। उनका घोंसला टहनियों और सपनों से बुना एक आश्रय उनके माता पिता की चौकस निगाहों के नीचे एक नई पीढ़ी को पाल रहा है। जीवन हरे भरे पत्तों के बीच सामंजस्य में प्रकट होता है। प्रकृति का एक सिम्फनी जीवंत चंदवा के माध्यम से गूंजती है। सूर्य की किरणें मुश्किल से घने जंगल के आवरण को भेद पाती हैं, जो जंगल के फर्श को एक अलौकिक धब्बेदार रोशनी से रंगती हैं। हवा भारी है, नमी से भरी हुई है और हरी गहराई के भीतर पनपने वाले अदृश्य जीवन से भरी हुई है। अंडरग्रोथ से विदेशी ध्वनियों की एक सिम्फनी उठती है, जो छिपे हुए जीवों और अनकही कहानियों का संकेत देती है। घने पत्तेदार छायाओं का एक भूल भुलैया बनाते हैं, जहां नम हवा पर रहस्य फुसफुसाते हैं। पत्तियों की हर सरसराहट और दूर की पुकार जंगल के प्राचीन ज्ञान और अंतर संबंध की बात करती है। एकता का सार हवा में व्याप्त है, जो विविध वनस्पतियों और जीवों को एक शांत सामंजस्यपूर्ण नृत्य में बांधता है।